वाह, देखो बच्चों, आज हम ट्रैक्टर ट्रॉली के साथ मिट्टी को लोड करेंगे। ये देखो बच्चों, अभी हम मिट्टी आज लोड करेंगे जेसीबी के साथ। ये देखो बच्चों, अभी हम जेसीबी को चला रहे हैं, जेसीबी को, और ये मिट्टी लोड करेगा। ये ट्रैक्टर हमने खड़ा कर दिया, ये ट्रैक्टर ट्रॉली पे जेसीबी अभी मिट्टी, ये देखो बच्चों, ये अभी हम मिट्टी को लोड कर रहे हैं। उसके बाद हम मिट्टी लोड करके आगे सड़क बनाएंगे। देखो बच्चों, मज़ेदार वीडियो, इसको सब्सक्राइब भी करो बच्चों। ये देखो, वीडियो पूरा देखना, नहीं तो भालू आ जाएगा। ये देखो बच्चों, वाह, जल्दी से लोड करो, जल्दी से। अभी दूसरा ट्रैक्टर ट्रॉली भी लोड करना है। अरे वाह, अभी इसको इधर खड़ा कर देते हैं, अभी दूसरा ट्रैक्टर को हम लोड करते हैं। ये देखो बच्चों, ये अभी गिर रहा है। ये देखो, इसको अभी लोड करते हैं। वाह, ये देखो बच्चों, अभी इसको हम लोड करते हैं मिट्टी। ये देखो बच्चों, ट्रैक्टर पे हम मिट्टी लोड कर रहे हैं। अरे वाह, जल्दी से ट्रैक्टर जेसीबी के साथ, इसको इधर कर दो, आगे मिट्टी डालो, जेसीबी आगे मिट्टी डालो, नहीं तो ये पलटी हो जाएगी ट्राली। अरे वाह, गुड। ये देखो बच्चों, प्यारे बच्चों के लिए, ये देखो जल्दी से जेसीबी मिट्टी लोड कर रहा है। अभी हम इसको, ये देखो बच्चों, अरे वाह, ये हो गया लोड। अब जेसीबी को खड़ा कर दो। अब ये ट्रैक्टर ट्रॉली हम आगे इनको चलाते हैं। ये देखो बच्चों, अरे वाह, अब इसको हम आगे लेकर चलते हैं। ये देखो बच्चों, चलें जी। ये देखो बच्चों, अभी जा रही है ट्रैक्टर ट्रॉली, हम सड़क बनाएंगे। आगे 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 आगे, बस इधर ही रोक दो। अब इसको मिट्टी को नीचे डालो, ट्राली को उतर करके एक हाथ नीचे। ये देखो बच्चों, अरे वाह, अरे अब इसको खड़ा कर दो, दूसरा ट्रैक्टर ले आते हैं। इसको देखो बच्चों, ये वाला ट्रैक्टर, अब इसको ले आए जल्दी से, इस ट्रैक्टर को चलाएं। ये देखो बच्चों, ये अभी जा रहा है ट्रैक्टर, और इसको हम आगे से लेकर जाएंगे। ये देखो बच्चों, अरे वाह, इसको भी आगे से आके मिट्टी सड़क बना रहे हैं। ये देखो बच्चों, अरे वाह, ओ ट्रैक्टर की कुर्सी गिर गई है। देखें, ट्रैक्टर की कुर्सी लगाएं जल्दी से। अरे वाह, ये कुर्सी लग गई ट्रैक्टर की। अब इनको इधर खड़ा कर दें, और उसके बाद हम जेसीबी को इधर ले आते हैं और मिट्टी को ठीक करते हैं। ये देखो बच्चों, जेसीबी को ले आए जल्दी से, और हम इस पे मिट्टी लोड करेंगे। जेसीबी को चलाओ और इधर खड़ा करके, और अभी हम इस मिट्टी को ठीक करेंगे, सड़क बनाएंगे। ये देखो बच्चों, अरे वाह, जेसीबी को चलाएं। ये देखें, सड़क बन रही है, जेसीबी सड़क बना रहा है बच्चों। अरे वाह, इस मिट्टी को वीआईपी तरीके से अभी सड़क बना रहे हैं। अरे वाह, कैसी सड़क बन रही है बच्चों, देखो मज़ा आ रहा है वीडियो का। अभी ये देखो, वाह, कमाल की सड़क बन रही है बच्चों। अभी जेसीबी को खड़ा कर दो, और पुलिस कार इधर ले आओ जल्दी से, पुलिस कार को ले आओ, जेसीबी को इधर ही खड़ा कर दो। चले जी, देखो बच्चों, अभी पुलिस कार आ रही है, इसको चलें जी, इस सड़क पे लेकर चलें जिधर सड़क नहीं है। ये देखो बच्चों, पुलिस कार, अरे वाह, इधर चलाओ पुलिस कार को। वाह, कैसे जा रही है देखो बच्चों, अरे वाह, जबरदस्त। इधर खड़ा कर दो, अभी दूसरा ट्रक ले आओ। ये देखो बच्चों, मनी स्टार ट्रक, अरे वाह, ये देखो बच्चों, अरे वाह, कमाल की गाड़ी है बच्चों। ये देखो,
इसको भी इधर चलाते हैं। अरे वाह, ये देखो बच्चों, ये देखो बच्चों, अरे वाह, इसको भी इधर खड़ा कर दें। और अब इसके बाद दूसरे ट्रक गाड़ियाँ ले आए जल्दी से, ये जो खड़ी हैं इस ट्रक को ले आए जल्दी से। अरे आ जाए ट्रक को आराम से ले जाएं। उसके बाद ये देखो बच्चों, इसमें शेर है, जानवर हैं ट्रक में, और ये जा रहा है। ये देखो बच्चों, अरे पुलिस कार को ना मारो। हाँ, इधर इसको खड़ा कर दो। और उसके बाद ये वाली कार ले आओ, आरसी जीप, आराम आराम से। ये देखो बच्चों, ये देखो आरसी जीप। अरे वाह, कमाल की जीप है ये तो बच्चों। ये देखो बच्चों।